अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसे जैसे सर्दी करीब आ रही है वैसे वैसे बच्चों को खांसी ज़ुकाम की भी शिकायत हो रही है। इन सब से बचने के लिए मैं तो सर्दियाँ स्टार्ट होने से पहले ही ये रेमेडी बना लेती हूँ। तो इस पर सोचा कि आप लोगों से भी शेयर करती हूँ। ये कम मेहनत में ज़्यादा फ़ायदे देगी। बस करना क्या है, थोड़ा सा लहसुन लें और उसे मैश कर लें। मैश इसलिए कि जल्दी फ्राई हो जाएगा। पैन में सरसों का तेल ले लें और उसे गर्म करें। उसमें डालें लहसुन और अजवाइन डालें और फिर इन्हें अच्छे से ब्राउन होने तक पकने दें। छानें और फिर बॉटल में डाल लें। रात में सोने से पहले बच्चों की कमर पे, सीने पे, पाँव के नीचे अच्छे से मसाज कर लें।